है गाइस, ये देखिए पहाड़ों में और जंगलों में कितने सारे बिजली के खंभे पे बैठे हुए चिड़िया दिखाई दे रहे हैं। ये बहुत सारे हैं, ये सैकड़ों की संख्या में पेड़ पे भी कुछ बैठे हुए हैं और कुछ उड़ रहे हैं ऊपर आकाश में। और यहाँ पे बहुत अच्छा लग रहा है ये देखने में। पहाड़ पीछे पूरी दृश्य है पहाड़ की यहाँ पे। और ये देखिए सैकड़ों चिड़िए बैठे हुए